A very wonderful good morning to all of you students. This is Meenu Chugh, your English teacher, and today we are about to start our new chapter of the book A Pact with the Sun. So first of all, I would like to ask you to open this book A Pact with the Sun, and the chapter number is 3 and the page number is 7. Yes, it is 7. So open page number 7. Chapter name is The Shepherd's Treasure. The Shepherd's Treasure. Class 6. Chapter 3. The book is A Pact with the Sun. A Pact with the Sun. Clear? And the name of the chapter is The Shepherd's Treasure. The Shepherd's Treasure. Clear? So students, basically let me tell you a bit summary. As always, as you know that I don't tell you the complete summary of the chapter while teaching the chapter, because otherwise you won't read the chapter carefully and the chapter reading would be so boring for all of you. So students, basically there was a man, he was very honest but not that much educated. So he was very intelligent. His intelligence became famous all over the world, all over the country. So one day, what happened? The king of that country came and he wanted to check that man's honesty and intelligence also. So he tried to check his intelligence. He was passed out in his intelligence. So what happened after that? The king made that person the governor of his of a district. But the other people were jealous of him. जो दूसरे लोग थे बेटा, they were jealous of him, उसे जलने लगे. तो what happened after that? They started blaming him. Now what that blame was? This we will come to know while reading the chapter. So here let me start the chapter. A poor shepherd once lived in Iran. Means once there was a poor shepherd who used to live in Iran. Iran is the name of a place. एक poor shepherd था बेटा, जो ईरान में रहता था. Though uneducated, means he was uneducated. अनएजुकेटेड था, कम पढ़ा लिखा था. ही वॉज वेरी वाइज एंड हेल्पफुल, मीन्स ही वॉज वेरी इंटेलिजेंट एंड हेल्पफुल टू अदर्स. वो बहुत ही वाइज इंटेलिजेंट था और दूसरों के लिए हेल्पफुल था. द किंग डिसाइडेड टू मीट हिम इन डिसग्यूज. नाउ व्हाट इज डिसग्यूज? द डिसग्यूज इज लाइक भेस बदल के. Here I am going to write some of the difficult words, beta. This you have to note down in your notebook also. What is disguise? Disguise is farce. अब आप कहोगे मैम व्हाट इज फार्स? तो बेटा फार्स होता है भेस बदल के आना. अब मान लो मैं कोई भी नॉर्मल ह्यूमन बीइंग है, उसको रामलीला में रोल करना है. अब रामलीला में रोल करना है तो उसको भेस तो बदलना पड़ेगा ना. तो सपोज किसी को रावण का रोल मिला है तो उसको रावण बनना पड़ेगा, उसके जैसे कपड़े पहनने पड़ेंगे. तो डिसग्यूज होता है मतलब भेस बदलना, ठीक है, मतलब कपड़े बदल लेना, किसी और की आइडेंटिटी ले लेना, दिस इज कॉल्ड डिसग्यूज. तो द किंग डिसाइडेड टू मीट हिम इन डिसग्यूज. जो किंग था उसने डिसाइड किया उससे मिलने का, लेकिन भेस बदलकर. इन अ विलेज इन ईरान देयर वंस लिव्ड अ शेपर्ड. अब ईरान के एक विलेज में एक शेपर्ड रहता था. अब शेपर्ड क्या होता है बेटा? शेपर्ड होता है या तो मिल्कमैन होता है ना. शेपर्ड होता है ग्वाला, गायों को चढ़ाने वाला, या फिर भेड़ बकरियों को चलाने वाला. शेपर्ड इज मिल्कमैन. क्लियर? ही वॉज वेरी पुअर, बहुत ज्यादा गरीब था. He did not have even a small cottage of his own. उसका cottage means hut. Cottage मतलब एक ऐसी जगह, छोटी सी जगह जहाँ पर एक गरीब आदमी रह सके, ठीक है. उसके पास उसका एक small cottage भी नहीं था, छोटी सी थोड़ी सी जगह भी नहीं थी रहने के लिए. He had never been to school or learned to read and write. Means he had never gone to school. वो कभी school नहीं गया था. And never learned, और कभी नहीं सीखा था उसने to read and write, पढ़ना और लिखना. For there were very few schools in those days, because there were very less schools in that time. उस time पर बहुत ज़्यादा कम school हुआ करते थे. Though poor and uneducated, means now he was what? He was poor. अब उसके पास पैसे भी नहीं थे, घर भी नहीं था, तो what was he? He was poor, गरीब था वो. Uneducated, अब uneducated था, अब schools नहीं थे, बहुत कम schools थे, तो कैसे पढ़ेगा, है ना. तो he was uneducated. This shepherd was very wise, but still This shepherd was very intelligent, बहुत ज़्यादा wise था.
ही अंडरस्टूड पीपल्स सोरोज एंड ट्रबल्स. वो अंडरस्टूड मतलब समझता था पीपल्स ट्रबल्स, लोगों की प्रॉब्लम्स, लोगों की मुसीबतें. एंड सोरोज, सोरोज होता है मतलब बेटा सैडनेस, मतलब उनके दुख समझता था. एंड हेल्प देम फेस देयर प्रॉब्लम्स विद करेज, और उनकी हेल्प करता था, हेल्प देम उनकी हेल्प करता था टू फेस देयर प्रॉब्लम्स, कि वो अपनी प्रॉब्लम्स को फेस करें विद करेज. करेज होता है बेटा साहस, साहस के साथ. एंड कॉमन सेंस, कॉमन सेंस मतलब सिंपल इंटेलिजेंसी, नॉर्मल इंटेलिजेंसी के साथ वो उन प्रॉब्लम्स को फेस करें. मैनी पीपल केम टू हिम फॉर एडवाइस, मीन्स मैनी पीपल यूज टू गो टू हिम फॉर टेकिंग एडवाइसेस. बहुत सारे लोग थे जो उसके पास सलाह लेने के लिए जाते थे, एडवाइस लेने के लिए जाते थे. सून ही बिकेम फेमस फॉर हिज विजडम एंड फ्रेंडली नेचर. अब जल्दी ही क्या हुआ, सून ही बिकेम, बिकेम मतलब हो गया, बन गया, क्या बन गया, क्या हो गया, फेमस, प्रसिद्ध हो गया वो. किस लिए, हिज विजडम उसकी बुद्धिमत्ता के लिए. एंड फ्रेंडली नेचर, और फ्रेंडली नेचर के लिए द किंग ऑफ द कंट्री हियर्ड अबाउट हिम. उस जो कंट्री का किंग था, ही गोट टू नो अबाउट हिम. अब उसको उसके बारे में पता चला भाई ऐसा कोई पर्सन है जो इंटेलिजेंट भी है बट गरीब है, बट लोगों की हेल्प करता है. तो किंग ने सोचा कि वो इंटेलिजेंट भी है, वो गरीब भी है. अब वो गरीब है तो वो लोगों की हेल्प कैसे करता है. तो व्हाट द किंग डिसाइडेड, द किंग डिसाइडेड टू मीट हिम इन डिसग्यूस. क्लियर, डिसग्यूस मतलब भेस बदल के उसने उससे मिलने का डिसीजन लिया. एंड थॉट ऑफ मीटिंग हिम, और उससे मिलने के बारे में सोचा. डिसग्यूस्ड, डिसग्यूस्ड मतलब फास्ट, फास्ट मतलब भेस बदलने के बाद, भेस बदल के एज अ शेपर्ड, एज अ शेपर्ड की तरह. शेपर्ड मतलब अब राजा ने भी किसका भेस बदल लिया, ग्वाले का भेस बदल लिया. एंड राइडिंग ऑन ए म्यूल, म्यूल होता है बेटा खच्चर, एमयूएलई म्यूल, म्यूल होता है खच्चर. खच्चर ले लिया उसने राजा ने और अपना भेस बदल लिया. वन डे द किंग केम टू द केव वेयर द वाइज, नेक्स्ट पेज पर आएंगे बेटा, शेपर्ड लिव. अब एक दिन क्या हुआ, किंग उस जगह पर पहुंच गया जहां पर वो वाइज मतलब इंटेलिजेंट शेपर्ड रहता था. एज सून एज द शेपर्ड सॉ द ट्रेवलर कमिंग टुवार्ड्स द केव, एज सून एज, जैसे ही द शेपर्ड, शेपर्ड मतलब शेपर्ड ग्वाला ने, उस आदमी ने जो बहुत इंटेलिजेंट था और लोगों की हेल्प करता था, सॉ द ट्रैवलर, ट्रैवलर को देखा कमिंग टुवार्ड्स द केव, उसकी गुफा की तरफ आते हुए. केव होती है गुफा, उस जगह पर वो रास्ता जहाँ पर मतलब वो जो शेपर्ड था वो रहता था ना, उस जहाँ रास्ते से उसने देखा कि किंग उसकी तरफ आ रहा है. ही रोज टू वेलकम हिम, रोज मतलब उठ कर जाना, ही रोज वो उठा टू वेलकम हिम, उसका वेलकम करने के लिए. ही टुक द टायर्ड ट्रैवलर इन साइड द केव, ही टुक वो लेकर गया द टायर्ड ट्रैवलर, उस टायर्ड ट्रैवलर को इन साइड द केव, केव के अंदर. अब देखो बेटा, अब टायर्ड टायर्ड ट्रैवलर कौन था, ऑब्वियस सी बात है किंग था, किंग था ना, तो वो किंग को अंदर लेकर गया. गेव हिम वाटर टू ड्रिंक, उसने उसको पानी दिया पीने के लिए. एंड शेयर ऑफ हिज ओन मर्ज मील, अब मर्ज क्या होता है, वेरी लेस, एंड शेयर उसके साथ शेयर किया ऑफ हिज ओन मर्ज मील, अपने खुद के भोजन में से उसने थोड़ा सा, वेरी लेस, थोड़ा सा मील उसने शेयर किया. मील होता है बेटा खाना, भोजन. द किंग रेस्टेड फॉर द नाइट इन द केव एंड वॉज ग्रेटली इम्प्रेस्ड बाय द शेपर्ड्स हॉस्पिटैलिटी. हॉस्पिटैलिटी होता है बेटा वेलकम, ठीक है. द किंग रेस्टेड, जो किंग था उसने रेस्ट किया फॉर द नाइट, उस नाइट के लिए इन द केव, केव में. एंड और वॉज ग्रेटली इम्प्रेस्ड, और बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुआ बाय द शेपर्ड्स हॉस्पिटैलिटी, शेपर्ड के वेलकम से. हॉस्पिटैलिटी मतलब किसी का वेलकम करना. एंड वाइज कन्वर्सेशन, वाइज मतलब इंटेलिजेंट कन्वर्सेशन, बातचीत से जो किंग था वॉज वेरी एक्साइटेड कि मतलब कितना अच्छा पर्सन है, कितना ज्यादा इंटेलिजेंट पर्सन है, बट गरीब भी है. अब क्या होता है बेटा, अब हम इसके मेन थ्री पॉइंट्स रीड करेंगे. लेट्स रीड आउट. द शेपर्ड वॉज एबल टू मेक आउट दैट विजिटर वॉज वन ऑफ द वन ऑफ वॉज नन अदर देन द किंग. जो शेपर्ड था उसको ये पता चल गया कि जो विजिटर है वो कोई और नहीं है, वो राजा ही है. द किंग मेड द वाइज शेपर्ड गवर्नर ऑफ स्मॉल डिस्ट्रिक्ट. अब आगे क्या होता है, जो राजा है उसको स्मॉल डिस्ट्रिक्ट का एक गवर्नर बना देता है. अदर गवर्नर्स बिकेम जेलस ऑफ द न्यू गवर्नर एंड कॉल्ड हिम डिसऑनेस्ट. जैसा कि मैंने आपको समरी में बताया था, अब जो दूसरे गवर्नर थे वो उससे जेलस हो गए कि ऐसे ही कोई पर्सन पता नहीं कहाँ से आया और हमारी डिस्ट्रिक्ट का गवर्नर बन गया, उससे वो जेलस ही करने लग गए. लव लेट्स रीड आउट. Though still tired, मतलब the king was still tired, king अभी भी बहुत थका हुआ था.
द किंग डिसाइडेड टू डिपार्ट द नेक्स्ट मॉर्निंग. डिपार्ट मतलब चले जाना वहाँ से. जो किंग था उसने डिसाइडेड टू डिपार्ट, उसने डिपार्ट मतलब चले जाने की कोशिश, डिसाइड किया कि मैं यहाँ से चला जाऊँगा नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह. ही सैड, उसने कहा मैनी थैंक्स फॉर योर काइंडनेस टू अ पुअर ट्रैवलर. मैनी थैंक्स, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, फॉर योर काइंडनेस, आपकी दयालुता के लिए, टू अ पुअर ट्रैवलर, एक गरीब ट्रैवलर को जो आपने दी. आई हैव अ लॉन्ग वे टू गो, मुझे बहुत लंबा रास्ता क्रॉस करना है, मतलब मुझे बहुत दूर तक जाना है. परमिट मी टू लीव, मुझे जाने की आज्ञा दीजिए. परमिट करना मतलब किसी चीज की परमिशन देना, आज्ञा देना. लुकिंग स्ट्रेट इन टू द आईज ऑफ दिस गेस्ट, लुकिंग स्ट्रेट, बिल्कुल सीधा देखा उसने, इन टू द आईज, आईज में ऑफ हिज गेस्ट, अपने गेस्ट की आईज में बिल्कुल स्ट्रेट देखते हुए. द शेपर्ड रिप्लाइड, शेपर्ड ने रिप्लाई किया, थैंक यू, धन्यवाद, योर मेजेस्टी, हे महाराज, फॉर पेइंग मी द कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए विजिट, कि आपने मेरे घर पर आए, मुझे आप मेरे घर पर आके आपने मुझे कॉम्प्लीमेंट दिया एक विजिट का, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद. मतलब जो शेपर्ड था, जो रियल शेपर्ड था, जो बहुत ज़्यादा पुअर था, उसको पता चल गया था कि ये जो भेस बदल कर आया है ये कौन है, किंग है, राजा है. द किंग वॉज एस्टोनिश्ड, अब एस्टोनिश्ड क्या होता है आप कहोगे बेटा, एस्टोनिश्ड होता है शॉक्ड, हैरान हो गया वो. तो एस्टोनिश्ड होता है बेटा शॉक्ड, क्लियर है. द किंग वॉज एस्टोनिश्ड, हैरान हो गया राजा, एज वेल एज प्लीज्ड, अब वो जितना ज्यादा हैरान था उतना ज्यादा वो खुश भी हुआ. ही इज इनडीड वेरी वाइज, इनडीड मतलब नो डाउट. ही इज इनडीड, वो बिना डाउट के वेरी वाइज, बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है, मतलब वो इंटेलिजेंट है, इस बात में कोई भी डाउट नहीं है. ही थॉट टू हिमसेल्फ, राजा ने ऐसा खुद से सोचा, आई नीड पीपल लाइक हिम टू वर्क फॉर मी, आई नीड, मुझे ज़रूरत है पीपल लाइक हिम, ऐसे लोगों की, टू वर्क फॉर मी, जो मेरे लिए काम करें. एंड द किंग अपॉइंटेड हिज दिस हम्बल शेपर्ड द गवर्नर ऑफ अ स्मॉल डिस्ट्रिक्ट. एंड द किंग, और जो राजा है, अपॉइंटेड, अपॉइंट कर लिया उसने दिस हम्बल शेपर्ड, इस हम्बल मतलब सॉफ्ट हार्टेड, हम्बल होता है सॉफ्ट हार्टेड. हम्बल सॉफ्ट हार्टन शेपर्ड को उसने अपने एक स्मॉल डिस्ट्रिक्ट का क्या बना दिया, गवर्नर बना दिया. ऑल दो ही रोज टू पावर एंड डिग्निटी, डिग्निटी मतलब स्टेटस, ऑल दो, ऑल दो मतलब यद्यपि, जबकि ही रोज मतलब बढ़ने लगा, क्या बढ़ने लगा, उस शेपर्ड का पावर, अब उसको डिस्ट्रिक्ट का मतलब गवर्नर बना दिया तो पावर तो उसके पास आएगी, पावर बढ़ गई उसकी. एंड डिग्निटी, डिग्निटी मतलब स्टेटस, स्टेटस मतलब गौरव उसका बढ़ गया. द शेपर्ड रिमेंड एज हम्बल एज एवर, ये बढ़ने के बाद भी जो शेपर्ड था, ही रिमेंड हम्बल, हम्बल मतलब विनम्र, मतलब सॉफ्ट हार्टन, अभी भी वो जैसा पहले सॉफ्ट हार्टन था वैसा का वैसा वो रहा, उसमें कोई चेंजेस नहीं आए. पीपल लव्ड एंड ऑनर्ड हिम फॉर हिज विजडम, पीपल लोग उससे प्यार करते थे, फॉर हिज ऑनर उसके ऑनर के लिए, और उसकी बुद्धिमता के लिए, विजडम के लिए, सिंपथी के लिए, सिंपथी मतलब सहानुभूति. अब आप कहोगे बेटा सहानुभूति क्या होता है, बेटा जब हम किसी पर्सन के दुख में उसका साथ देते हैं दैट इज कॉल्ड सिंपथी, ठीक है. एंड गुडनेस, गुडनेस मतलब अच्छाई, और अच्छाई के लिए, उसके ऑनर के लिए, उसकी विजडम के लिए, उसके गुडनेस के लिए, उसकी सिंपथी के लिए लोग उससे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे. ही वॉज काइंड एंड जस्ट टू वन एंड ऑल, ही वॉज काइंड, वो दयालु था, एंड जस्ट टू वन एंड ऑल, और सबके लिए इक्वल था, इक्वली सबके लिए काइंड था वो. हिज फेम एंड एज अ फेयर एंड वाइज गवर्नर सून स्प्रेड थ्रू आउट द कंट्री, हिज फेम, उसका जो फेम था एज अ फेयर एंड वाइज गवर्नर, एक फेयर एंड वाइज गवर्नर, एक बुद्धिमान गवर्नर के रूप में, वो सून स्प्रेड थ्रू आउट द कंट्री, सून जल्दी ही स्प्रेड, स्प्रेड मतलब फैल गया, थ्रू आउट द कंट्री, पूरी की पूरी कंट्री में. अब वो जो गवर्नर था ना, जो शेपर्ड था, पुअर शेपर्ड था, वो गवर्नर बना, और वो पूरी की पूरी कंट्री में, जो उसकी इंटेलिजेंसी थी, उसकी वाइजनेस थी, और जो उसका हम्बल नेचर था, उसकी वजह से वो पूरी की पूरी कंट्री में फेमस हो गया. नाउ द गवर्नर्स ऑफ अदर प्रोविंसेस, प्रोविंसेस मतलब प्रांत, जैसे आप कहते हैं ना जिला, इस टाइप से.
नाउ द गवर्नर्स ऑफ अदर प्रोविंसेस, जो दूसरी जगह के गवर्नर थे, दूसरे प्रांतों के गवर्नर थे, ग्रू टेरिबली जेलस ऑफ हिम, उससे बहुत ज़्यादा जेलस रहने लग गए, एंड बिगेन टू टॉक टू द किंग अगेंस्ट हिम, और वो राजा के सामने उसके अगेंस्ट बात करते थे. दे सैड, उन्होंने कहा, ही इज वेरी डिसऑनेस्ट, वो बहुत ज़्यादा डिसऑनेस्ट है, एंड कीप्स फॉर हिमसेल्फ पार्ट ऑफ द मनी, और हमेशा अपने पास कुछ पैसे रखता है, कुछ धन रखता है, दैट ही कलेक्ट्स एज टैक्स फ्रॉम द पीपल, जो कि वो लोगों से एज टैक्स वसूलता है, मतलब कि जो एज टैक्स दूसरे लोगों से लेता है. Why did he always carry with him? वो उसके साथ, वो लोग कहते हैं कि मतलब वो जो दूसरे गवर्नर्स थे वो किंग को ये मतलब बताते थे कि वो इतना सारा कैश अपने साथ क्यों रखता है. They added an iron chest. अब उस बात में वो क्या, उस फ्यूल में क्या ऐड करते हैं वो, कि वो अपने साथ क्या रखता है, आयरन चेस्ट, ऐसी चेस्ट जो कि आयरन की बनी हुई है. आपने देखा होगा बेटा पुराने टाइम में कि जो राजा महाराजा होते थे उनके आगे एक चेस्ट होती थी, ठीक है, उनके हाथ में तलवार होती थी, उनके कुछ सेफ्टी मेजर्स होते थे अपनी सेफ्टी के लिए, जब वो युद्ध में जाते थे वो अपने साथ हमेशा रखते थे. तो अब जो दूसरे गवर्नर्स थे उन्होंने राजा को क्या भड़का दिया कि ये अपने साथ एक आयरन चेस्ट रखता है जिसमें वो बहुत सारा धन रखता है, बहुत सारी मनी रखता है. Perhaps he carried in it the treasure and that he had secretly collected. अब उन्होंने राजा को क्या कहा, Perhaps, शायद, he carried in it, वो उसके अंदर क्या रखता है, the treasure, treasure मतलब छिपा हुआ धन रखता है, that he had secretly collected, जो उसने चुपके से छुपा कर इकट्ठा करके रखा हुआ है. After all, they said mockingly, mockingly मतलब jokingly, mockingly मतलब मजाक उड़ाते हुए. Mockingly means jokingly. अब jokingly होता है बेटा मजाक उड़ाते हुए. He was an ordinary. Ordinary मतलब simple. He was an ordinary shepherd. वो एक simple सा shepherd था and could behave no better. और उसके जैसा उतना अच्छा अब और कोई भी behave नहीं कर सकता था. But other governors were jealous of him. अब देखो बेटा next 3 points पढ़ते हैं. अगले 3 points में हमें क्या पता चलता है, हमें story के hint मिल जाते हैं ना. The new governor was called to the palace. अब राजा ने क्या किया, नए governor को palace पे बुलाया. He was ordered to explain why he always carried an iron chest. अब उसको order किया गया कि वो बताए कि वो अपने साथ हमेशा iron chest क्यों रखता है. The chest contained no gold, नो सिल्वर, लेकिन जो चेस्ट थी आयरन चेस्ट उसमें ना ही तो कोई गोल्ड था अब ना ही कोई सिल्वर था. अब हमें ये पढ़ के आगे पता करना है कि उसमें एक्चुअली था क्या, ठीक है. एट फर्स्ट द किंग डिड नॉट पे अटेंशन टू डीज रिपोर्ट्स. अब स्टार्टिंग में व्हाट द किंग डिड नॉट पे अटेंशन टू सच टाइप ऑफ नॉनसेंस टॉकिंग्स. जो किंग था उसने ऐसी रिपोर्ट्स पर कोई भी अटेंशन पे नहीं की. बट हाउ लॉन्ग कुड ही इग्नोर दीज गवर्नर्स, लेकिन कब तक वो इन गवर्नर्स की कंप्लेंट्स को इग्नोर करता. अब जैसे सपोज आप क्लास में हो, आप क्लास में बार बार कहते हो कि मैम ये बच्चा मुझे तंग कर रहा है, मैम ये बच्चा मुझे, अब टीचर कब तक इग्नोर करेगा, है ना. उसी तरह से गवर्नर जो था वो उसके उनकी जो दूसरे जो गवर्नर्स थे उनके कंप्लेंट्स को किंग कैसे इग्नोर करता. एंड देयर एंडलेस स्टोरीज अबाउट द शेपर्ड, एंडलेस कभी ना खत्म होने वाली उनकी जो कहानियां थी शेपर्ड के बारे में वो कब तक इग्नोर करता. वन थिंग वॉज सर्टेन, सर्टेन मीन्स फाइनल. अब एक बात तो फाइनल थी, एक बात तो निश्चित थी. वन थिंग वॉज सर्टेन, एक बात फाइनल थी. द किंग डिस्कवर्ड, कि किंग ने पता किया, किंग ने उस आयरन चेस्ट की रियलिटी के बारे में डिस्कवर किया, खोजबीन की. द न्यू गवर्नर डिड कैरी एन आयरन चेस्ट विद हिम ऑल द टाइम, कि जो नया गवर्नर था वो सच में अपने साथ एक आयरन चेस्ट रखता था. सो वन डे, तो एक दिन, द न्यू गवर्नर वॉज समन्ड, समन्ड मीन्स कॉल्ड, समन मतलब किसी को समन देना, बुलाने के लिए. Summoned. तो हम थे बेटा, तो द न्यू गवर्नर वॉज समन्ड, समन्ड मीन्स कॉल्ड. अब नए गवर्नर को बुलाया गया टू द पैलेस, महल में. ही केम राइडिंग ऑन हिज कैमल, वो अपने कैमल पर आया. अब कैमल क्या होता है, ऊंट, ऊंट पर बैठकर आया. एंड टू एवरीवन्स डिलाइट, डिलाइट मीन्स हैप्पीनेस. अब सब जो थे देखकर खुश हो गए उसको. अब सब ने ये सोचा ना कि ही विल बी ट्रैप्ड,
वो जाल में फंस जाएगा और राजा उसको मतलब पनिशमेंट देगा, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं। द फेमस आयरन चेस्ट वॉज देयर फैस्टेंड, फैस्टेंड मीन्स केप्ट, डिलाइट मतलब हैप्पीनेस। तो द फेमस आयरन चेस्ट वॉज देयर फास्टेंड सिक्योरली बिहाइंड हिम ऑन हिज कैमल्स बैक। तो जो फेमस आयरन चेस्ट थी ना वॉज फास्टेंड, फास्टेंड मतलब रखी हुई थी सिक्योरली, बड़े ही ध्यानपूर्वक ध्यान से, बिहाइंड हिम उसके पीछे, ऑन हिज कैमल्स बैक कैमल के बैक पर। नाउ द किंग वॉज एंग्री, अब राजा वो को गुस्सा आ गया। नाउ किंग वॉज वेरी एंग्री, ही थंडर्ड, थंडर मतलब शाउटेड, थंडर्ड थंडर वैसे वैसे बेटा था गर्जना, बट इट वुड बी शाउटेड एंग्रीली। जो राजा था ही शाउटेड एंग्रीली, उसने बहुत गुस्से से चिल्लाया, व्हाई डू यू ऑलवेज कैरी दैट आयरन चेस्ट विद यू, तुम हमेशा अपने साथ ही आयरन चेस्ट क्यों रखते हो, व्हाट डज इट कंटेन, कंटेन मतलब उसमें कुछ होना, इसमें ऐसा क्या है। द गवर्नर स्माइल्ड, गवर्नर ने स्माइल की, मतलब एज यू नो ही वॉज वेरी पोलाइट पर्सन, सो ही स्माइल्ड पोलाइटली। द गवर्नर स्माइल्स, गवर्नर ने स्माइल की, ही आस्क्ड हिज सर्वेंट टू ब्रिंग इन द आयरन चेस्ट, अब उसने अपने सर्वेंट्स से कहा कि आयरन चेस्ट को लेकर आए। हाउ ईगरली द पीपल स्टैंडिंग अराउंड वेटेड फॉर द शेपर्ड टू बी फाउंड आउट, हाउ ईगरली, ईगरली मतलब एक्साइटेडली, eagerly means excitedly, means कितनी excitedly the people standing around, जो people, जो लोग वहाँ चारों ओर खड़े थे, waited for the shepherd to be found out, चाहते थे कि जो shepherd है he would be found out, वो पकड़ा जाए। But how great was their astonishment, astonishment again बेटा shocked, but उनकी हैरानी के लिए, and even for king himself, और राजा की हैरानी के लिए भी, when the chest was opened, जो chest थी जब उसको खोला गया, no gold or silver or jewels, but an old blanket was all that came out, ना तो उसमें gold था, ना उसमें silver था, ना उसमें diamonds थे, ना ही कोई उसमें रत्न थे, तो उसमें क्या था, सिर्फ एक पुराना ब्लैंकेट, होल्डिंग इट अप उसको पकड़ते हुए प्राउडली बड़े गर्व से, द शेपर्ड सेड, शेपर्ड ने कहा, दिस माई डियर मास्टर, ये मेरे प्यारे मास्टर महाराज, क्या इसकी बात कर रहे हो आप, इज माई ओनली ट्रेजर, सिर्फ यही मेरे पास मेरा खजाना है, यही मेरे पास मेरा धन है, आई ऑलवेज कैरी इट विद मी, मैं हमेशा इसे अपने साथ रखता हूँ, बट वाई डू यू कैरी सच एन ऑर्डिनरी ब्लैंकेट विद यू, पर तुम अपने साथ ये साधारण सा ब्लैंकेट क्यों रखते हो, राजा ने पूछा। Surely, of course, you are the governor of a district. Of course, तुम एक गवर्नर, डिस्ट्रिक्ट के गवर्नर हो, तो तुम अपने साथ एक पुराना सा ब्लैंकेट क्यों रखते हो, द किंग आस्क्ड, राजा ने पूछा। टू विच द शेपर्ड रिप्लाइड विद क्वाइट डिग्निटी, जिसका कि शेपर्ड ने रिप्लाइड किया विद क्वाइट डिग्निटी, डिग्निटी मतलब सॉफ्टनेस, बड़ी ही विनम्रता के साथ उसने रिप्लाई किया, दिस ब्लैंकेट इज माई ओल्डेस्ट फ्रेंड, ये ब्लैंकेट मेरा सबसे पुराना दोस्त है, इट विल स्टिल protect me if at any time your majesty should wish to take away my new clocks, it will still protect me, मेरा तब भी ये रक्षा करेगा, मेरी तब भी ये देखभाल करेगा, केयर करेगा, मुझे प्रोटेक्ट करेगा, if अगर at any time, किसी भी समय, your majesty, कि आप महाराज, वो कहता है कि अगर आप जो महाराज हैं, should wish to take, अगर आपकी इच्छा हो, wish to take, लेने की, away my new clocks, clocks होते हैं बेटा cloths, क्लॉक्स होते हैं बेटा क्लॉथ्स, तो वो कहता है कि अगर आप किसी भी समय मेरे न्यू क्लॉथ्स ले लो, तो ये जो मेरा ओल्ड फ्रेंड है, मेरा ब्लैंकेट है, इट विल ऑलवेज प्रोटेक्ट मी, हाउ प्लीज्ड द किंग वाज, राजा बहुत खुश हुआ उसकी इस मतलब डिग्निटी से, एंड हाउ एम्बेरेस्ड द जेलस गवर्नर्स बिकेम टू हियर द वाइज मेन्स रिप्लाई, एंड हाउ एम्बेरेस्ड, एम्बेरेस्ड मतलब शेमफुल, कितना ज़्यादा शर्मिंदा हुए द जेलस गवर्नर्स, जो गवर्नर्स थे, जो जेलस गवर्नर्स थे, बिकेम टू हियर, हो गए वो टू हियर, सुनकर द वाइज मेन्स रिप्लाई, उस इंटेलिजेंट आदमी का रिप्लाई सुनकर जो अदर गवर्नर्स थे, दे फील रियली वेरी शेमफुल। नाउ They knew that, वो जानते थे, the shepherd was indeed, indeed मतलब really, जो shepherd है वो सच में the humblest,
सच में ज़्यादा बहुत ज़्यादा विनम्र पर्सन है, सॉफ्ट हार्टन पर्सन है एंड द वाइजेस्ट मैन इन द लैंड, और उस लैंड में सबसे ज़्यादा बुद्धिमान आदमी है। द किंग मेड हिम द गवर्नर ऑफ अ मच बिगर डिस्ट्रिक्ट दैट वेरी डे, और राजा ने क्या किया उसी दिन उसको उससे भी बड़ी डिस्ट्रिक्ट का क्या बना दिया, गवर्नर बना दिया। सो दिस वॉज द स्टोरी बेटा। अब इस कहानी से हमें क्या सीखने को मिलता है, इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें कभी भी किसी भी सिचुएशन में हमें अपनी हम्बलनेस, अपनी डिग्निटी, अपनी इंटेलिजेंसी नहीं छोड़नी चाहिए। हमें कभी भी किसी भी सिचुएशन में वी शुड नॉट टेक एक्शन हैस्टिली, हमें बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में एक्शन नहीं लेना चाहिए। सो दिस वॉज द स्टोरी बेटा। नाउ आफ्टर दैट यू विल राइट डाउन द क्वेश्चन आंसर्स ऑफ दिस चैप्टर। थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।